This is a poem by George Pope Morris. In this poem, he is trying to tell a woodcutter not to cut down old trees. He explains why he does not want the tree to be cut down, why he wants the tree to remain where it is. Woodman, spare that tree. Woodman, spare that tree. Touch not a single bough. In youth, it sheltered me, and I'll protect it. नाउ पोएट सेंग आस्किंग वुड मैन स्पीयर दैट ट्री आप इस ट्री को छोड़ दो इसको कुछ मत करो जस्ट लीव विद दिस ट्री टच नॉट ए सिंगल बो आप इसकी किसी भी ब्रांच को टच नहीं करोगे इन यूथ इट्स शेल्टर्ड मी एंड आई एल प्रोटेक्टेड नाउ जब मैं अपने यूथ में था जब मैं यंग था तब इसने मुझे शेल्टर दिया छाँव दिया प्रोटेक्शन दिया अब मेरी बारी है कि मैं इसको प्रोटेक्ट करूँ अब मैं इतना कैपेबल हो गया हूँ कि मैं अब इस ट्री की रक्षा कर सकता हूँ ट्वेल्स was my forefather's hand that placed it near his cot. मेरे वो फोर थे पूर्वज थे जिन्होंने इसको अपने कॉट के पास यहाँ पर प्लेस किया था आज वो इतना बड़ा ट्री हो गया है देव वुड मैन लेट इट स्टैंड दाई एक्स शेल हार्म इट्स नॉट तो वुडमैन को बोल रहा है कि इसको यहीं खड़े रहने दो जहाँ ये है जहाँ मेरे पूर्वजों ने मेरे फोर फादर्स ने इसको उगाया था बोया था और तुम्हारी जो एक्स है वो इसको हार्म ना करें दैट ओल्ड फैमिलियर ट्री हुज़ ग्लोरी एंड रिनाउन आर स्प्रेड ओवर लैंडनसी मतलब ये इतना पुराना ट्री है फैमिलियर ट्री इसलिए बोला गया है इसको बिकॉज ये इतना पुराना है हमारे पूर्वजों ने इसको बोया था आज इतना बड़ा हो गया इतना पुराना ट्री हो गया है कि ओवर लैंडन सी मतलब दूर दूर तक लोग इस पेड़ के बारे में जानते हैं एंड वुट्स्ट धो य्यू इट्स डाउन और क्या तुम इसको काट डालोगे जो इतना पुराना पेड़ है जिसको हर कोई जानता है दूर दूर तक तो क्या तुम इसको काट डालोगे वुडमैन फो बे दाई स्ट्रोक कट नॉट इट्स अर्थ बाउंड टाइज तो वुडमैन को फिर से वो बोल रहा है कि तुम्हारे पास अपॉर्चुनिटी तो है इसको काटने के लिए पर तुम इसको काटोगे नहीं तुम कोई भी स्ट्रोक इसको काटने के लिए नहीं चलाओगे कट नॉट इट्स अर्थ बाउंड टाइज अर्थ बाउंड टाइज क्योंकि क्योंकि जितना पुराना ट्री होता जाता है उसकी जड़ें उसकी रूट्स उतनी ज़्यादा डीप होती जाती है अर्थ में तो ये इतना पुराना ट्री है ये अर्थ के साथ इतने अच्छे से जुड़ा हुआ है तो तुम इसकी रूट्स को नहीं काटोगे ओ स्पेयर दैट एजिड ओक नाउ टावरिंग थ्रू दी स्का तो बोल रहे ये इतना पुराना इतना एजिड ट्री है हमारा और ये इतना लंबा हो गया है टावरिंग टू दिस स्काज मीन्स कि इतना लंबा है कि ये ऐसा लगता है जैसे आसमान को छू रहा है तो इस इतने पुराने पेड़ को तुम नहीं काटोगे वेन बट एन आइडल बॉय आई सॉट इट्स ग्रेटफुल शेड मीन्स जो इसकी जो शेड है वो इतनी फैली हुई है इतनी ग्रेटफुल है इतनी घनी है कि एक खाली लड़का यहाँ बैठ कर यहाँ पर इसकी शेड पर इंजॉय करता है इसकी छाँव के नीचे इन्जॉय करता है इन ऑल देयर गुशिंग जॉय हेयर टू माई सिस्टर्स प्लेट यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा जॉयस फील करता है बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ील करता है और यहाँ पर उसकी सिस्टर्स भी खेली हैं तो तुम इसको नहीं काटोगे यहाँ पर वो अपनी मेमोरीज रिकॉल कर रहा है माई मदर किस्ट मी हेयर माई फादर फ्रेस्ट माई हैंड फॉर गिव दिस फुलिस्ट हेयर बट लेट देट ओल्ड ओक स्टैंड तो यहाँ पर वो बता रहा है कि यहीं पर पेड़ के नीचे बैठ के मेरी मम्मा मुझे किस किया करती थी मेरे फादर मेरा हैंड पकड़ा करते थे मतलब मुझे सपोर्ट किया करते थे मुझे एक होता है ना जैसे हम बच्चों को अप्रिशिएट करते हैं उनको हेल्प करते हैं तो वो सब मेरे पेरेंट्स मेरे साथ करते थे इस पेड़ के साथ मेरी बहुत ज़्यादा मेमोरीज़ जुड़ी हुई हैं फॉर गिव दिस फुलस्ट ईयर बिकॉज वो थोड़ा इमोशनल हो रहा है इस अपनी मेमोरीज को रिकॉल करके इस पेड़ के साथ जो उसकी यादें जुड़ी हुई हैं तो उसका वो कह रहा है कि ये जो मेरा आंसू है उसको तुम फॉरगिव कर दो इसको माफ़ कर दो पर इस पुराने पेड़ को ओल ओक को यहीं खड़े रहन दो माय हार्ट स्ट्रिंग्स राउंड दी क्लेंग क्लोज़ एज द बार्क ओल्ड फ्रेंड मतलब ये जो पेड़ है ये मेरे लिए इतना ज़्यादा क्लोज़ है मतलब मैं इसके साथ इतना ज़्यादा इमोशनली अटैच हूँ कि मेरे दिल की जो तारें हैं हार्ट स्ट्रिंग्स जो हैं वो इसी के आसपास इसी के इर्द गिर्द घूमती है राउंड दी क्लिंग इसी के आसपास घूमती हैं और ये मेरे लिए जैसे मेरा एक ओल्ड फ्रेंड है जैसे इसकी शाखाएं इसके साथ जुड़ी हैं वैसे ही मैं इसके साथ जुड़ा हुआ हूँ हेयर शेल दी वाइल्ड बर्थ सिंग एंड स्टिल दा ब्रांचेस बैन यहाँ पर आज भी जो वाइल्ड uh, बर्थ हैं वो आके गाती हैं और इसकी ब्रांचेस आज भी थोड़ी झुक झुक जाती हैं झुकी हुई हैं ओल्ड ट्री द स्टोम स्टिल ब्रेव यहाँ पर स्टोम्स आते हैं सब कुछ आते हैं इतना पेड़ है फिर भी ब्रेवरी के साथ वो उन सबको बेयर करता है एंड वुडमैन लीव दिस पॉट तो वो वुडमैन को फिर से बोल रहा है कि इस स्पॉट को भूल जाओ छोड़ दो वाइल आर हैंड टू सेव अब मैं खुद इसको बचाने के लिए खड़ा हूँ द एक्स शेल हर्ट इट नॉट तो तुम्हारी एग्स इसको हर्ट नहीं करेगी